दुर्गा पाट का पांच्वा अध्याए रिशी राज कहने लगे सुन राजन मन लाए दुर्गा पाट का कहता हूँ पांच्वा मैं अध्याए एक समय शुब निशुब दो हुए दैति बलवान जिनके भई से कामता था ये सारा जहान इंद्रादी को जीत कर लिया सिंगा संचीन खो कर ताज और तक तको हुए देवता दीन देव लोग को छोड़ कर भागे जान बचाए जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान याद करोगी जब मुझे करूगी मैं कल्यान तभी देवताओं के नेस्तुती करी खड़े हो गए हाथ जोड सभी लगी कहने ए मैया उपकार कर तू आचल दी देत्यों का सहार कर प्रकृती महादीवी भद्रा है तू तू ही गौरी दात्रीवर उद्रा है तू तू है चंदर रूपा तू सुकदाईनी तू लक्ष्मी सिद्धी है सिंग वाहिनी ही बेयंत रूप और कई नाम है तेरा नाम जबते सुबा शाम है तू भक्तों की गेती तू सतकार है तू विष्टों की माया तू संसार है तू ही अपने दासों की रखवार है तुझे मा करोडो नमसकार है नमसकार है मा नमसकार है तू हर प्रानी में चेतना धार है तू ही बुद्धी मन तू ही एहकार है तू ही निद्रा बंदेती दीदार है मुझे मा करोडो नमसकार है नमसकार है मा नमसकार है तू ही च्छाया बनके है च्छाई हुई शिदा रूप सब में समाई हुई तेरी शक्ती का सब में विस्तार है तुझे मा करोडो नमसकार है नमसकार है मा नमसकार है है त्रिश्णा तू ही शमा रूप है ये जोती तुम्हारा ही स्वरूप है तेरी लच्जा से जग शरम सार है मा तुझे करोड़ो नमसकार है नमसकार है तू ही शांती बनके धीरत स्थरावे तू ही श्रदा बनके ये भक्ती बढ़ावे तू ही कांती तू ही चमतकार है तु तुही तुष्टी वटी तन्मे विख्याद थे। तुहरे प्र TCTA T वहिंतलू है तुह चेत Nomijn साकार है तुझे मा के रोजो करे लूजो कि वह honका है। पूजे अधिश्टीं नमचार है। मुझे ऐसा वक्ति का वर्दान दो चमन का भी उद्धार कल्यान हो तो दुखिया नातों की गमखार है तुझे मा करोणों नमस्कार है नमस्कार है मा नमस्कार है नमस्कार स्त्रोत को जो पढ़े भवानी सभी कश्ट उसके हरे चमन हर जगा वे मददकार है तुझे मा करोणो नमस्कार है नमस्कार है मा नमस्कार है राचा से बोले रिशी सुन देवन की पुकार चकदंबे आई वहां रूप पारवती तहार गंगा चल में जब किया भगवती ने स्तान देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान इतना कहते ही शिवा हुई प्रगट ततकाल पारवती क अंश से धारा रूप विशाल शिवा ने कहा मुझको है ध्या रहे ये सब सुती मेरी ही गार रहे हैं शुब और निशुब के डराए हुए शरन में हमारी है आए हुए शिवा अंश से बन गई अंबिका जो बाकी रह गई बनी कारिका धरे शैल पुत्री ने ये दोनों महाकाली जग में विचरने लगी और अंबे हिमाले पर रहने लगी तभी चंड और मुड आए वहां विचरती पहाडों में अंबे जहां अती रूप सुन्दर ना देखा गया निरक रूप मुह दिल में पैदा हुआ कहा जाके फिर शुब महाराज जी कि देखी है एक सुन्दरी आज ही चड़ी सिंग पर सहर करती हुई वह हर मन में ममता को भरती हुई चलो आंखों से देख लो भाल लो रतना है तरी लोकी का संभाल लो सभी सुक चाहे घर में मौजूद है मगर सुन्दरी बिन वो वे बलवान राजा है किस काम का ना पाया जो साथी है आराम का करो उससे शादी तो जानेंगे हम महलों में लाओ तो मानेंगे हम ये सुनकर वचन शुब का दिल बढ़ा महा असुर सुग्रीव से यूं कहा जाओ देवी से जाके जल्दी कहो कि पत्नी बनो महलों में आ रहो तब ही दूद प्रणाम करके चला हिमाले पे जा भगवती से कहा मुझे भीचा है असुर महाराज ने अती योधा दुनिया के सर्ताज ने वे कहता है दुनिया का मालिक हुमे स्त्री लोकी का प्रति पालक हुमे रतना है सभी मेरे अधिकार में मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में सभी देता सिर जुकाएं मुझे सभी विपता अपनी सुनाएं मुझे अती सुन्दर तुम स्त्री रतन हो हो क्यों नश्ट करते सुन्दर ताई को बनो मेरी रतनी तो सुख पाऊगी ना भटकोगी बन में ना दुख पाऊगी जवाने में जीना वो किस काम का मिलाना विशे सुक जो आराम का जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा मैं जान अपनी कुर्बान कर चाऊंगा दूद की बातों पर दिया देवी ने ना धान कहा डांड कर सुन अरे मुर्क खोल के कान सुना मैंने वे देते बलवान हं वे दुनिया में शहजोर धनवान हैं सभी देवता हैं उससे हारे हुए छुपे फिरते हैं डरके मारे हुए ये माना कि रतनों का मालिक है वो सुना ये भी सुष्टी का पालक है वो मगर मैंने एक भी प्रान एक ही प्रंट ठाना है तभी नासुर का हुक्म माना है जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं उस कंद अपना मनाऊंगी मैं जो है शुप ताकत में अभिमान में तो भेजो उसे आए मैदान में कहा दूटने सुन्दरी ना करी हूँ अभिमान शुब निशुब हैं दोनों ही योद्धा आती बल्वान उनसे लड़कर आज तक जीत सकाना कोई तू जूठे अभिमान में काहे जीवन खोएं अंबा बोल दूट से बंद करो उबदेश चाओ शुब निशुब को दो मार मेरा संदेश चमन कहें दैते जो वै फिर कहना आए युद्ध की प्रतिग्या मेरी देना सब समझाए जैमात अदी